एंड एक मैडम आके मुझे कहती, आपको अपनी एज का अंदाज़ा है? मैं तो पहले साया मिरर में जाके देखा कि मैं कितनी एज हो गई भाई, बहुत बुढ़ी लग रही हूँ क्या? फिर मैंने बोला अमिताभ बच्चन जी के स्टाइल में, आई थिंक सो, मैंने अच्छा कॉपी किया और मैंने बोला, वो क्या बोला कि ना नसीहत देने की उम्र है, कि ना मेरी नसीहत देने की उम्र है, ना वसीहत लिखने की उम्र है, कि ना मेरी नसीहत लिखने की उम्र है, ना वसीहत लिखने की उम्र है, ये उम्र है, ये वो उम्र है जिसमें बस जीने की उमंग है। एक जोरदार स्माइल के साथ लेट्स स्टार्ट दीप्ति डायरी का शुभारंभ करते हैं कि एक है कि हम हर टाइम मुस्कुराते रहना चाहिए, हर टाइम किसी को अपना दर्द नहीं बताना चाहिए, कि लम्हों ने की लबों पे कलमकारी है, कि लम्हों ने की लबों पे कलमकारी है, कि हर वक्त मुस्कुराते रहना खुद में भी एक खूबसूरत अदाकारी है। लम्हों ने की लबों पे कलमकारी है, कि हर वक्त मुस्कुराते रहना खुद में भी एक खूबसूरत अदाकारी है, कि दर्द जितना भी हो, कि दर्द जितना भी हो उसको अपने तक रखने में ही, कि दर्द जितना भी हो उसको अपने तक रखने में ही समझदारी है, कि पतझड़ के बाद, कि पतझड़ में भी बसंत की सोच चमत्कारी है। कि शादियों का मौसम है बड़ा भाड़ा साया है, जहाँ देखो शादी शादी शादी, बारात हो रही है। अगर किसी शादी में इनविटेशन ना होए ना तो सड़क पे जाके खड़ा हो जाओ, डांस करने का मन करेगा। और मेरे जैसे लोग ना घोड़ी रोक के बोलेंगे, भैया शादी मत कर, बाद में पछताएगा। ज़्यादा नहीं, 1 महीने में पछताना तू शुरू कर देगा। लेकिन जोड़ियाँ ना एक साथ सजी हुई बड़ी अच्छी लगती हैं, तो मैंने उनके ऊपर लिखा था। ये बात सच है, मैं घोड़ी रोक के बोल भी देती हूँ, पहले डांस भी कर लेती हूँ और फिर घोड़ी भी रोक देती हूँ, प्राण ना कर ब्याह। कि मैंने कुछ जोड़ियों के लिए लिखा था कि चंद पूरा होए, कि चंद पूरा होए ते ओदा नूर ही वखरा होता है, कि चंद पूरा होए ते ओदा नूर ही वखरा होता है, कि नाल बैठे तेरा सजना तेनू पूरा करता है, कि खेतां विच लहरांदियां फसलां, कि खेतां विच लहरांदियां फसलां विच कोई कंकड़ नहीं होता है, कि सुत्ते पे नाम ले ले तेरा सजना, कि सुत्ते पे नाम ले ले तेरा सजना, ते ओदे दिल विच तू ही वसदा है, कि ओदे दिल विच तू ही वसदा है। ये मैंने जब लिखी थी ना, उसके बाद 4-5 जो ब्राइड थी ना, 5-6 रातें ना ऐसे जाग के बैठी रही कि अभी मेरा पति मेरा नाम लेगा, मेरा पति नाम लिया। पर अफसोस कि रिश्तों के ना बहुत मायने होते हैं और हम उनको ना समझ नहीं पाते। हम बोलते हैं यार ठीक है, नया रिश्ता आ गया, पुराने रिश्ते भूल जाओ, लेकिन कभी ऐसा नहीं करना चाहिए। रिश्ते ही बाद में हेल्प करते हैं। और ये वाली शायरी मेरी सुन के किसी ने मुझे इंस्टा पे डीएम किया था, मैम आप क्या किचन में बहुत ज़्यादा रहती हो, कभी इलायची को कूटती हो, कभी किसी चीज़ को कूटती हो और उसके ऊपर एक शायरी लिख देती हो। एंड एट दैट टाइम मैंने कहा था उनको कि सारी दुनिया की इन्वेंशंस जो है ना किचन से ही शुरू होती हैं। मुर्शिद, मुर्शिद कि तुम अपनी खीर जैसी जिंदगी में से शक्कर निकाल रहे हो, कि तुम अपनी खीर जैसी जिंदगी में से शक्कर निकाल रहे हो, कि तुम अपनों से गैरों सा बर्ताव कर, कि तुम अपनों से गैरों सा बर्ताव कर उनको क्यों अपनी जिंदगी से दूर कर रहे हो। क्लैपिंग कर दो। ये नई नई चीज है, कल लिखी है लस्सी पीते होते थे कि चाटी की लस्सी, कि चाटी दी लस्सी ते छाछ दे स्वाद विच फर्क होंदा है, कि चाटी दी लस्सी ते छाछ दे स्वाद विच वड्डा जिहा फर्क होंदा है, कि रिश्ते जताने, कि रिश्ते जतान, एक्सक्यूज मी, अभी हुआ नहीं, पहले ही क्लैपिंग कर रहे हो,
ਕਿ ਚਾਟੀ ਦੀ ਲੱਸੀ ਦੇ ਛਾਛ ਦੇ ਸਵਾਦ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਹਿ ਕੇ ਨਿਭਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਬਿਨਾਂ ਕੁਝ ਕਹੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। एक बहुत खूबसूरत सी शायरी है जो मैंने लिखी नहीं है, लेकिन आई वॉन्ट टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ यू ऑल कि रिश्तों के रूप बदलने से उनकी बुनियादें नहीं बदलती, कि रिश्तों के रूप बदलने से उनकी बुनियादें नहीं बदलती, कि तू उनको अपनी सारी वफ़ाएं दे दे और मैं उन्हें अपनी सारी अदाएं देता हूँ। जो मैंने सोची थी कभी अपने लिए, आज मैं तुमको वो सारी दुआओं में देता हूँ। शुक्रिया। मुझे तुम चाहिए बस तुम चाहिए, मुझे तुम चाहिए बस तुम चाहिए। ये जो एक तूफ़ान सा उठा है मन के समंदर में मेरे, ये जो एक तूफ़ान सा उठा है मन के समंदर में मेरे, हर लहर इसकी उठे और बस यही कहे कि मुझे तुम चाहिए बस तुम चाहिए। उन रातों के आगोश में कुछ खोया था बेहोश था, उन रातों के आगोश में कुछ खोया था बेहोश था, पर बेहोशी मेरी भी हरदम बस यही चिल्लाती थी कि मुझे तुम चाहिए बस तुम चाहिए। ये मंज़र कुछ और नहीं कि बस कुछ ही दूरी पर है जनाजा मेरा मिट्टी में मिल जाने को। ये मंज़र कुछ और नहीं कि बस कुछ ही दूरी पर है जनाजा मेरा मिट्टी में मिल जाने को, पर कफ़न के दायरे में बस यही एहसास बाकी है कि मुझे तुम चाहिए बस तुम चाहिए। आगे करना चलो, एक 2 लाइन ऑन रिलेशंस, हाउ वी सी रिलेशंस। कुछ हदें बताने के लिए उसने रिश्ते को नाम दे दिया, कुछ हदें बताने के लिए उसने रिश्ते को नाम दे दिया। क्या मालूम उसे जहाँ हदें होती हैं वहाँ रिश्ते कहाँ होते हैं। टूटे दिल वाले भी सुना नाउ दिस इज बेसिकली आई हैव रिकॉर्डेड दिस सिंगल ऑल्सो। एक गाना भी रिकॉर्ड किया है वाला, तो ओदी मतलब पोइट्री जड़ी सी वो सुना देना। इट्स वेरी सिंपल, 4-5 लाइन्स, दैट्स ऑल। कहाँ ढूंढते हो और क्यों ढूंढते हो, कहाँ ढूंढते हो और क्यों ढूंढते हो, जहाँ दफनाया क्या वहीं ढूंढते हो। मुझको नहीं मेरा प्यार ढूंढते हो, मुझको नहीं मेरा प्यार ढूंढते हो, या हर पल किया वो दुलार ढूंढते हो। कहाँ ढूंढते हो और क्यों ढूंढते हो, जहाँ दफनाया क्या वहीं ढूंढते हो। मुझको नहीं मेरा प्यार ढूंढते हो, मुझको नहीं मेरा प्यार ढूंढते हो, या संग संग सजाए वो ख्वाब ढूंढते हो। कहाँ ढूंढते हो और क्यों ढूंढते हो, जहाँ दफनाया क्या वहीं ढूंढते हो। अब तो हो गया ख़त्म सब ख़त्म, अब तो हो गया ख़त्म सब ख़त्म, तो क्यों वो प्यार ढूंढते हो, या दुलार ढूंढते हो, या वो ख्वाब ढूंढते हो। जहाँ दफनाया क्या वहीं ढूंढते हो, कहाँ ढूंढते हो और क्यों ढूंढते हो। 2 लाइन्स, कभी दुखी वाला। जब भी मेरी आंख के आंसू सूखने लगते हैं, जब भी मेरी आंख के आंसू सूखने लगते हैं, फिर कोई चला आता है इश्क का खेल खेलने। Enveloped with the twinkling stars, beautified with the different phases of moon, sometimes the whole and sometimes the crescent, sometimes just hiding behind the clouds so soon, still glorifying its presence in every little and huge sense. Ironically, the darkest sky above the crowded road, still the most beautiful creation of God. That means the universe teaches us that even the darkness can be beautiful, because the darkest situations and the darkest places often come in disguise with beauty inside. All you have
to do is look at the night sky with the luminous light of hope to fly so high. My another poem is in Hindi. Its title is अपराधी. कोई भी अपराधी पैदा नहीं होता यहाँ. कुछ के हालात और कुछ की मजबूरी अपराध का रास्ता खोल देते हैं. कुछ को सही समझाने वाला नहीं मिलता तो कुछ को गलत सिखाने वाला मिल जाता है. वरना कौन चाहता है सर्दी की रात में चोरी करना, कौन चाहता है अंधेरों में ताले तोड़ना. अगर हमारी माँ का हमारे लिए प्यार से खीर बनाना सही है तो उस सड़क पर भूखे पेट सो रहे अपने बच्चे के लिए उसकी माँ का बेबस होकर एक रोटी के लिए चोरी करना गलत कैसे. ममता तो एक सी होती है हर माँ में, अमीरी गरीबी की मोहताज नहीं होती वो. अनदर पोएम इज रिश्ते. मतलब की माला में पिरोए जाते हैं तभी ये रिश्ते बहुत चमकते नजर आते हैं. दुनिया में ना जाने कितने ही लोग मिलते हैं, कुछ तो आम और कुछ खास बन बिछड़ जाते हैं. इस पल पल बदलती दुनिया में जो साथ दे हमेशा वो खुदा के बनाए चांद तारे और आकाश कहलाते हैं. इंसान की क्या हैसियत है इनके सामने, ये तो अपनी होंद से ही इंसान को जीना सिखा जाते हैं. One last. Fourth poem is इंसानियत. ना दे सको किसी को फूलों सी खुशबू तो कांटों का दर्द भी मत देना. ना दे सको किसी को सूरज सी रोशनी तो कोयले सा अंधेरा भी मत देना. ना दे सको किसी को खुशी भरी मुस्कुराहट तो आंखों में आंसुओं का समुद्र भी मत देना. बात बस इतनी सी है कि इंसान हो कम से कम इंसानियत तो मत खोना. It was a feast. It was a feast of thoughts. They all swallowed their words and the silence never broke. And the irony killed me that they called it the feast of thoughts. The food arrived and they all recollected that what each person has to hide. One hid the anger, the other hid the damage. Some bound their tears while others hid the rampage. While the homesteaders were bright red, the kinfolks pretended a lot, but it's the color of their blood, the blood of the kins that they had lost. They had to be nice and polite, they had to be really nice and polite and put out of sight the spite that arose. They had to put out the sight and the spite that arose and the pain. They felt a lot of pain, but right after that, they still had to continue that atrocious reign. The reign and the rule, everything was an incentive to be cruel. In that rule, everything was an incentive to be cruel, and meanwhile they saw them with no culture. The dogs who didn't read, the dog that didn't wrote, and butter knives and forks on the table, but sharp gouge on the throat. But no place for justice. There was no place for justice because this was not a ground of fight. It was a feast. It was a fancy feast of thought. Thank you. Thanks a lot. कि इन्हां विलकदियां लाशां दा कसूर कीए, होंद किसे दी मिट्टी करन दा सरूर कीए, अन्नी बोली निर्मोही ताकत दा गरूर कीए, झूठे इस दौर विच सच दा इक नूर कीए, जे ये धरती सब दी सांझी फिर थोड़ा हक अलग इस ते हजूर कीए. ते ਜਦੋਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਵੀਰ ਦਾ ਸੌਂਗ ਬੈਨ ਹੋਇਆ ਸੀ SYL ਉਸ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਬੈਨ ਕਰੋ ਨਸ਼ੇ ਜੇ ਕਰਨੇ, ਗੀਤ ਬੈਨ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕਿਉਂ ਡਰਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਦਾ ਬੇਬਾਕ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਰਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਪਾਣੀ ਭਰਦੇ ਹੋ. ਤੇ ਸੀਰੀਅਸ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਾਈਟ ਜਿਹਾ ਸੁਣਨ ਉਹਦੇ ਲਈ ਲਿਖਿਆ ਸੀ. ਇੱਕ ਵਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰ, ਰੂਹ ਨਾਲ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਤਾਂ ਕਰ, ਅੱਖ ਵੀ ਝਮਕਾਂ ਤਾਂ ਅੱਖੀ, ਮੁੱਖ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤਾਂ ਕਰ, ख्वाब अधूरे छड्ड के ना जा, उन्हां नूं मुकम्मल तां कर, सारा दिन भावें ना सही, चेते पल दो पल तां कर, चेते पल दो पल तां कर.
ਤੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਤੂੰ ਖੇਡ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੰਢੇ ਜਰ ਲਾਂਗੇ, ਤੂੰ ਖੇਡ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੰਢੇ ਜਰ ਲਾਂਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਕਦਮ ਰੱਖੇ ਅਸੀਂ ਹੱਥ ਧਰ ਲਾਂਗੇ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਰਕੇ ਭਰ ਲਾਂਗੇ, ਮਰ ਜਾਾਂਗੇ ਜੋਬਨ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਬਸ ਸਬਰ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਜਿੰਨੀ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਉਨੀ ਵਾਰੀ ਲਵਾਂ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਸਾਹ ਨਹੀਂ, ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇਥੋਂ ਆਪੇ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਊਂ ਕੇਰਾਂ ਦੱਸ ਤਾਂ ਦੇ ਮੇਰਾ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੰਜ਼ਿਲ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਇੱਕੋ ਆ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਬਦਲੇ ਤੂੰ ਰਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਪੀੜਾਂ ਭਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰਕੇ ਹਾਸਿਆਂ ਨਾਲ ਭਾਵੇਂ ਖੁਦ ਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਮਰਨ ਜਿਉਣ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਫਰਕ ਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਐਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੱਸ ਮੇਰੇ ਕੀ ਭਾਅ ਨਹੀਂ। ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਿੰਡ ਦੀ ਨਹਿਰ ਉਡੀਕੇ ਤੈਨੂੰ ਉਡੀਕਣ ਰੰਗ ਬਹਾਰਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਪਲ ਪਲ ਦੀ ਖਬਰ ਤੂੰ ਲਈਆਂ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਸਾਰਾਂ, ਸੋਨੇ ਜਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਰੋਲ ਕੇ ਰੱਖਤਾ ਜਦ ਬਦਲੀ ਵਾਂਗ ਸਰਕਾਰਾਂ, ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੀ ਨਾ ਗਣਾਗੀ ਕਮੀਆਂ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰਾਂ, ਜਾਂ ਹੱਸਦੀ ਰਹਿ ਤੂੰ ਵਸਦੀ ਰਹਿ ਸਾਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸਾਡੀਆਂ ਹਾਰਾਂ, ਇੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਭਾਉਣੀ ਨਾਈ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹੁਣ ਵਾਲੇ ਤਾਂ 12, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਪੁੱਗਣ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰਾਂ, ਇਬਾਦਤ ਤੇਰੀ ਹੀ ਕਰੀ ਸੀ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਤੇਥੋਂ ਹੀ ਵਾਰਾਂ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਯਾਰਾ ਮਰ ਜਾਊਂਗਾ ਪੁੱਠਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਕਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਮਿਲਣ ਮੈਨੂੰ ਧੱਕੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੈਂ ਫੇਰ ਵੀ ਤੇਰੇ ਦਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਜਿੱਤਦਾ ਜਿੱਤਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੁਦ ਦੀ ਹਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਪਾਗਲ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਜੋ ਦਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮਿਹਣਾ ਜਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਮਨ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਤੇਰੀ ਝਿੜਕ ਤੋਂ ਡਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਇਸ਼ਕੇ ਦਾ ਉਫਾਨੀ ਸਮੁੰਦਰ ਹੱਸਦਾ ਵਸਦਾ ਤਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਸਹੁੰ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਵਾਦਾ ਜੱਟ ਦਾ ਤੇਰੀ ਝੋਲੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਦਾ ਨਿੱਘ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਆਕੜ ਤੇਰੀ ਨਾਲ ਠਰ ਜਾਊਂਗਾ, ਜੇ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਪਾ ਦੇ ਨਿਤ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਜਾਊਂਗਾ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਰਾਹ ਕੰਢੇ ਵਾਲੇ ਹੱਸ ਕੇ ਪਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਦਿਲ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ, ਗਿਲੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਸਾਰੇ ਦੂਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਸੱਜਣ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਸਲੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ, ਐਵੇਂ ਪਛਤਾਵੇ ਦੀ ਅੱਗ 'ਚ ਨਾ ਮੱਚਦਾ, ਇਜ਼ਹਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ, ਆਜ਼ਾਦ ਪਰਿੰਦੇ ਵਾਂਗ ਲਾਉਂਦੇ ਉਡਾਰੀ, ਇਸ਼ਕੇ ਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਨਾ ਪੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ, ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਖਬਰ ਉਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕਰਦਾ, ਪੈਂਦੀ ਕਦਰ ਪਤਾ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਇਸ਼ਕ ਤਾਂ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਵਰਗਾ ਜੋ ਉੱਡਦੀ ਕਈ ਵਾਰ ਦਿਖਦੀ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਨਿੱਕੀ ਉਸ ਚਿੜੀ ਵਰਗਾ ਜੋ ਉੱਡਣਾ ਹਲੇ ਸਿੱਖਦੀ ਨਹੀਂ, ਖਿਆਲਾਂ ਦੀ ਉਸ ਭਾਸ਼ਾ ਵਰਗਾ ਜੋ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦੀ ਤੇ ਲਿਖਦੀ ਨਹੀਂ, ਜਜ਼ਬਾਤ ਫਰੋਲਣ ਵਿੱਚ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਹ ਕਲਮ ਚੰਦਰੀ ਟਿਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਹਿੰਦੀ ਵੀ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਲਿਖ ਲਈਦਾ। ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਬਸ ਜਾऊं उस शहर जहाँ फालतू ये शोर ना हो, खुद से ही बातें करूं मेरे बिना कोई और ना हो, सिर्फ खुदा का डर हो वहाँ किसी और का कोई जोर ना हो, पंछी बनूं पतंग नहीं गैरों के हाथ मेरी डोर ना हो। ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਮੰਨਿਆ ਟੁੱਟਿਆ ਹਾਂ ਪਰ ਐਵੇਂ ਰੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਦੋਗਲਿਆਂ ਦੀ ਭੀੜ ਵਿੱਚ ਖੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਪਿਆਰ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਸਭ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਐਵੇਂ ਸੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਹੋਰ ਲਿਖੀਆਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੇ ਰਸਤੇ ਲੱਭਦਾ, ਤੂੰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਸਾਥੀ ਗੈਰਾਂ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਮੰਗਦੀ ਰਹੀ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰੀ ਮੌਤ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਮੰਗਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇਰੀਆਂ ਖੈਰਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਧੀਆਂ ਲਈ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਘਰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਆਉਣ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੋਕ ਜੰਮਣ ਕਿਉਂ ਡਰਾਉਣ, ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਸਿਰਫ ਪੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੀ, ਧੀ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਪੂਰੇ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਜਰਾਂਗੇ, ਜੰਮਣੋਂ ਧੀ ਆਪਾਂ ਨਾ ਡਰਾਂਗੇ, ਪੁੱਤਾਂ ਵਾਂਗ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਸੀ ਦਿਲ ਤੇ ਕਹਿਰ ਨਾ ਕਰ, ਲੰਮੀ ਦੇਰ ਮੈਥੋਂ ਦੂਰ ਠਹਿਰ ਨਾ ਕਰ, ਉਸੇ ਥਾਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਸੁਣ ਕੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਕੰਨਾਂ ਨੇੜੇ ਕੋੜੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਨਾ ਕਰ, ਚੜ੍ਹਦੇ ਸੂਰਜ ਵਰਗੀ ਤੇਰੇ ਮੁਖ ਤੇ ਲਾਲੀ, ਤੱਕੀ ਜਾਵਾਂ ਰੱਬਾ ਕਦੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨਾ ਕਰ, ਸਮੁੰਦਰ ਵਰਗੇ ਡੂੰਘੇ ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਜਾਪਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਨਾਲ ਨਹਿਰ ਨਾ ਕਰ,
जिथे जाके तेरा हाल भी जान ना सका, तू जिंदगी बतीत उस शहर न कर, तू जिंदगी बतीत उस शहर न कर। अगे लिखिया सी एक क्यों ओदी बुरी आदत भी बुरी नहीं हो लगदी, क्यों ओदे बिना हस्ती अपनी पूरी नहीं हो लगदी, क्यों ओदे बिना कोई होर शै ज़रूरी नहीं हो लगदी, क्यों ओदे तो मीलां दूर रह के भी दूरी नहीं हो लगदी, क्यों ओदी करी आकड़ भी हुण गरूरी नहीं हो लगदी, क्यों ओदे बोलां अगे मिठी हुण चोरी नहीं हो लगदी, क्यों ओदे बिना। I yearn for all that I don't know if it's even there. I yearn for things I made up in my head. I write everything I cannot live. I write everything that doesn't exist. I dream of the touch, that incandescent touch, which will raise me from the dead, from the graveyard called reality. That scent, that home that I claimed mine when I don't even own myself. Yearning for that home, that place where I'll lay, surrounded by happiness, surrounded by nothing but happiness. Thank you. और ये जो अगली पोइम है, ये मैंने एक बुक के ऊपर लिखी थी। ये ग्रीक मैथोलॉजी बुक है, अकीलीस का पता है? या अकीलीस। एंड आई रेड अ बुक, इट्स कॉल्ड सॉन्ग ऑफ अकीलीस। या इट्स अ ग्रेट बुक। एंड मैंने वो पढ़ी और मेरे को बहुत अच्छी लगी। तो इसकी थोड़ी स्टोरी वो मैं बताऊँगी नहीं, वो बहुत बड़ी है। तो मैंने अकीलीस के पर्सपेक्टिव के ऊपर लिखी है, जब वो अपने लाइक हेडीज में इन अंडरवर्ल्ड वो अपने लवर पेट्रोक्लस के सोल की वेट करता है फॉर सेंचुरीज। I remember your warm skin against mine in that cave, laying under the sun, you and I, when I told you I'll be the hero who was happy. I remember you listening when I played the lyre, like it was all you could hear, like if you blinked, the world would fall apart. I remember choosing you, I remember running to you, I remember chanting your name like it was all I was made for. I remember you, I remember us. They still write about me, they write about the wars I won, they say I'm the greatest warrior who's ever been born. But only you know I am Achilles, who wanted to be a hero who was happy. I wish they write about you and me, how I was nothing without you, how I was beneath you, how I worshipped the very ground you were on, how I was only and only yours. I wish they defined me by your name. They wrote history of my wrath, wrath that changed prophecies, wrath that made God come down, wrath that eventually killed me. What they will never know, the wrath wasn't mine. The pain, the grief that hid behind it was. Gods do make mistakes. My heel was never my weakness. It was you, my Patroclus. थोड़ी सी और ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੇਰੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਘੱਟ ਹੈ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ How was I to know they would make a myth of you, the one I held who was oh so real? I still feel your ghost in my arms, your whispers echoing in the back of my mind. I'm the one who died, yet I am being haunted. After all these centuries, I wonder, why do they write? They told me because it was a tragedy. It was tragedy because I defied the fates. But I didn't defy the fates. The pain was something I couldn't hold, and there was nothing tragic. What is tragic about wanting you to follow you to the underworld? Wanting to hold your soul that I knew was around me when I held your cold body to mine. As I wailed for days, clinging to you like a child. I remember where I lay, remembering so I don't forget, remembering, wondering, replaying everything I ever knew of you, until I am nothing. Until I am nothing, I am made of memories. एक हो रहा है छोटी जी,
एक मैं इतने लिखी सी लाइक टू लिव लाइक अ चाइल्ड, यू नो कि हुण मैं 20 ईयर्स दी हाँ, तो मैं लाइक आई एम गोइंग टू बी एन एडल्ट, बनना नहीं चाह रही लाइक आई विश आई कुड जस्ट स्टे 7 years old forever and watch Disney all day long. So like you know when you're growing up and you see the world and you wish like काश ये ना देख पाती, लाइक आई विश कि वो चीज़ जो तुम अगलीपन देखते हो इस दुनिया का, तो यू विश कि यार क्यों देख लिया कि काश ये एग्जिस्ट ना करता मेरे दिमाग में, यू नो. टू लिव लाइक अ चाइल्ड, टू होल्ड समथिंग इन माई हैंड्स, a mere nothing, but feel like having something unknown and wonderful. To look at people with not hatred but anything else. To live and not think about dying, without knowing, without thinking, just living in the world of unknown. Being happy and not think about the peace you'll get when you hit the ground once and for all. Oh, to smile like a child, to laugh at almost nothing, to look at the sky in pure love and not cry to the moon. To live, to want to keep living. Oh, to live like a child who knows absolutely nothing.